सबसे पहले पाकिस्तान। मैं हूं डॉक्टर नबीहा अली खान। प्रोग्राम आप देख रहे हैं पूरा सच। नाजरीन, इस वक्त बात करेंगे कि अगर आप पंजाब की 12 करोड़ आबादी देख लें तो यहाँ पर आप ये देखें कि सरकारी हस्पताल हमारे जितने हैं वहाँ पे वेंटिलेटर्स की तादाद कितनी है। खुदा न खास्ता जिस तरह से करोड़ों की आबादी वाला जो है वो ये पंजाब पूरा एक सूबा है, इसमें जितने हमारे पास अस्पताल हैं वहाँ पे वेंटिलेटर्स की शदीद किल्लत मौजूद है। और सूरत हाल है कि पंजाब की 12 करोड़ आबादी के लिए 940 वेंटिलेटर्स मौजूद हैं सरकारी अस्पतालों में, सिर्फ 940। और जिसमें से 1.5 करोड़ की आबादी के लिए अगर लाहौर शहर की बात कर ली जाए तो यहाँ पर सिर्फ 520 वेंटिलेटर्स जो है वो मौजूद हैं। पंजाब भर में जो यहाँ पर टेक्नीशियंस हैं, डॉक्टर्स हैं, उनकी किल्लत भी मौजूद है। साथ में सरकारी अस्पतालों में जिस तरीके से जो है वो बाकायदा तौर पे वेंटिलेटर्स की मौजूदा सूरत हाल है वो भी हमारे लिए इंतहाई तशवीशनाक है। ये सारी चीज़ों को देखते हुए आज का प्रोग्राम हमने तरतीब दिया है ताकि आला हुकाम की नज़र इस तरफ भी दिलाई जाए और उनको बताया जाए कि वेंटिलेटर्स जो हैं वो ज़्यादा ज़रूरी हैं। सरकारी अस्पतालों में अक्सर औक़ात लोग मरीज़ दम तोड़ जाते हैं कि उनको वेंटिलेटर नहीं मिलता, क्योंकि आप किसी को वेंटिलेटर से नहीं हटा सकते। वेंटिलेटर पे जो पेशेंट्स होते हैं वो पहले ही क्रिटिक सिचुएशन में होते हैं, वो पहले ही ज़िंदगी और मौत की जंग लड़ रहे होते हैं। वहाँ पर सिर्फ आपके पास एक ही ऑप्शन होती है कि या तो जो है वो पेशेंट दुनिया से रुखसत हो जाए तो वो वेंटिलेटर जो है वो फ्री हो जाएगा, या वो थोड़ा रिकवर हो जाए तो वो वेंटिलेटर से शायद जो है वो वापस आ जाए। इसमें सिर्फ जो है वो मेरा ख्याल है बहुत कम चांसेस होते हैं कि वेंटिलेटर पे जाकर जो है वो लोग वापस आ जाते हैं। तो ये सब चीज़ें जो है वो हमारे यहाँ चल रही हैं, लेकिन अनफॉर्चुनेटली बहुत से लोग वेंटिलेटर ना मिलने की वजह से भी इस दुनिया फ़ानी से चले जाते हैं। सरकारी अस्पतालों में वेंटिलेटर्स की किल्लत इस बात का मुँह बोलता सबूत है कि हमारे यहाँ जो इस वक्त अवाम के साथ ये नाइंसाफ़ी हो रही है ये नहीं होनी चाहिए। इस पर एक रिपोर्ट तैयार की है शेख मोहम्मद यूनुस ने। आइए ये रिपोर्ट देखते हैं, उसके बाद हमारे साथ हमारे स्टूडियोज़ में जो है वो हमारे तज्ज़ियाकार मौजूद हैं, हम उनसे बात भी करते हैं। 12 करोड़ आबादी के लिए सिर्फ 940 वेंटिलेटर्स मौजूद हैं। लाहौर की 1.5 करोड़ से ज्यादा आबादी के लिए सिर्फ 520 वेंटिलेटर्स मौजूद हैं। पंजाब भर में एनेस्थीसिया, डॉक्टर्स और टेक्नीशियन की भी शदीद किल्लत पाई जाती है। लाहौर समेत पंजाब के कई शहरों में वेंटिलेटर्स मौजूद हैं, लेकिन चलाने वाला कोई नहीं। आलमी इदारा सेहत के मुताबिक अस्पतालों के मुकम्मल बेड्स की तादाद के 15% वेंटिलेटर्स होने चाहिए। मौजूदा सूरत हाल के मुताबिक वेंटिलेटर्स पर 4% बेड्स पर हैं। म्यू अस्पताल के 2000 से जायद बेड्स पर सिर्फ 90 वेंटिलेटर्स हैं। जिनाह अस्पताल 1400 बेड्स, सिर्फ 80 वेंटिलेटर्स मौजूद हैं। सर्विसेज अस्पताल 1000 से ज्यादा बेड, सिर्फ 75 वेंटिलेटर्स मौजूद हैं। गंगाराम अस्पताल में 30, जबकि जनरल अस्पताल में 55 वेंटिलेटर्स हैं। चिल्ड्रन अस्पताल में 155 वेंटिलेटर मौजूद हैं। कोरोना के दौरान खरीदे गए डोनेशन के वेंटिलेटर्स पड़े पड़े खराब हो गए। बेशतर वेंटिलेटर्स अस्पतालों से चोरी होने का भी इंकशाफ हुआ है। नाज़रीन, मौजूदा सूरत हाल को मद्देनज़र रखा जाए तो जिस तरीके से हमारे पास मुख्तलिफ़ सरकारी हस्पताल मौजूद हैं, वहाँ पर जो है बेड्स मौजूद हैं, लेकिन वेंटिलेटर्स की तादाद जो है वो मौजूद नहीं है। मतलब इतनी कम तादाद में वेंटिलेटर्स का होना लम्हा फ़िक्रिया है इस वक्त में। बहरहाल हमारे साथ स्टूडियोज़ में मौजूद है शेख मोहम्मद यूनुस, हमारे तज्ज़ियाकार भी हैं और बाकायदा तौर पर जो है वो हमने पिछली बार भी जो है वो इनके साथ प्रोग्राम्स किए, बहुत से प्रोग्राम्स में कर चुकी हूँ जिस पर जो है वो आला हुकाम ने नोटिस भी लिए हैं। बल्कि अभी मेरी जो है ऑफ द कैमरा बात हो रही थी शेख मोहम्मद यूनुस साहब से, तो हमारा जो पिछला प्रोग्राम है जो हमने पंजाब यूनिवर्सिटी के हवाले से किया उस पर भी बहुत अच्छा इम्प्लीमेंटेशन हुआ है। क्या है वो शेख मोहम्मद यूनुस साहब हमें खुद ही अपनी ज़ुबानी बताएंगे। जी बताइएगा। जी डॉक्टर साहब, ये बड़ी खुशाइन बात है कि जो हमारा पिछला प्रोग्राम था पंजाब यूनिवर्सिटी में जो हंगामे वगैरह हो रहे थे उस हवाले से हमने बड़ी डिटेल में डिस्कस किया था। जी, तो लास्ट प्रोग्राम हमारा वही था। जी बिल्कुल वही था। तो उस पे आला हुकाम ने बड़ा स्ट्रिक्ट एक्शन लिया है। मैं मुबारकबाद पेश करता हूँ कोहिनूर की टीम को, आपको भी पेश करता हूँ, अपने प्रोड्यूसर साहब शुएब साहब हैं उनको भी मुबारकबाद पेश करता हूँ कि ये जो राणा सिकंदर याद साहब ने हमारे प्रोग्राम के बाद जो ये एक्शन लिया है ये ओवरऑल बहुत बेहतरी आएगी। जी। एक्शन ये लिया गया है
हमने जो भी वीसी साहब अपॉइंट होते थे, जो भी वीसी अपॉइंट होता था वो 5 साल के लिए तैनात होता था। तो वो उसकी परफॉर्मेंस जो जैसी भी हो, वो 5 साल जो है ना अपनी उसके सीट के वो मज़े लेके वो पैसे इकट्ठे करके वो निकल जाते थे। हमारे उस प्रोग्राम के बाद जो है ना वो राणा सिकंदर आज़ाद साहब ने बाकायदा प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और HEC ने मुझसे भी रब्ता किया है, मुझसे भी मुशावरत की गई। तो राणा सिकंदर आज़ाद साहब ने उस प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान कहा कि जी हम KPIs बना रहे हैं। KPIs ये होंगे, वो की परफॉर्मेंस इंडिकेटर्स होंगे। एक कमेटी तश्कील दी जाएगी, वो कमेटी जितने भी आपके वाइस चांसलर्स लगे हुए हैं पूरे पंजाब में, उनकी वो कमेटी एक ऑडिट रिपोर्ट तैयार करेगी। उसकी परफॉर्मेंस इंडिकेटर्स की रोशनी में वो फिर जो नेक्स्ट जो ईयर होगा उसमें वो उनको वो कमेटी फैसला करेगी इनको कंटिन्यू करना है या इनकी जगह कोई और करना है। जबरदस्त, ये तो बहुत अच्छी बात है। हम प्रोग्राम करते ही इसीलिए हैं ताकि आला हुकाम की जो है वो नज़र इस तरफ दिलाई जाए और बाकायदा तौर पर इस पर जो है इम्प्लीमेंटेशन हो। तो ये एक अच्छी बात है जो हमने आपके साथ शेयर की। अब हम कब जरा पॉइंट पर आ जाते हैं, आज की जो हमारा वेंटिलेटर्स के हवाले से सरकारी अस्पतालों का मामला है, इस हवाले से क्या कहेंगे आप? जी डॉक्टर साहब, इस तरह है कि हम सुबह जब देखते हैं टीवी में आपको हमारे दोनों जो वज़राए सेहत हैं, एक स्पेशलाइज्ड हेल्थ के हैं कि प्राइमरी के हैं, ख्वाजा सलमान साहब, ख्वाजा इमरान नज़ीर साहब, वो आपको बड़े मुतहर्रिक नज़र आएंगे। उनको देख के लगता है कि पंजाब में जो हेल्थ रिफॉर्म्स हैं वो इतनी हाई लेवल पे चली गई हैं कि आपको किसी भी सरकारी अस्पताल में कोई परेशानी नहीं होगी। लेकिन ये बड़े दुख के साथ मुझे बात करनी पड़ रही है, ये जो किसी भी आप सरकारी अस्पताल में जाएं और वहाँ जाके देखें, कोई भी पेशेंट जो क्रिटिकल कंडीशन होती है उस वक्त उसको जो वेंटिलेटर चाहिए होता है। अगर आपके पास उस क्रिटिकल कंडीशन को देखने के लिए भी वेंटिलेटर्स मौजूद नहीं है तो आपकी क्या परफॉर्मेंस है। हम ये प्रोग्राम हमारा करने का मकसद ये है कि ये चीज़ जो वेंटिलेटर्स की है, WHO वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ये कहती है कि आपके जितने बेड्स हैं उनकी 15% तादाद आपके पास बेड्स की होनी, उसकी वेंटिलेटर्स की होनी चाहिए। ये ऐसा संगीन मसला है डॉक्टर साहिबा। अब देखें आप इनकी अगर डॉक्टर हजरात की आप तनख्वाहें देखें, बाकी चीज़ें देखें, आप जो भी, अब मैं आपको ये बताऊं कि पूरे बलूचिस्तान का सेहत का बजट और आपके सिर्फ लाहौर के एक अस्पताल जिसका नाम म्यू अस्पताल है उसका बजट, दोनों बजट बराबर है। अब ऐसे अस्पताल में अब वो 2000 बेड, 15 से 2000 बेड उसके बन जाते हैं। 15 से 2000 बेड में सिर्फ म्यू अस्पताल में 90 वेंटिलेटर्स हैं। अब ये ऐसी एक चीज़ है जिसके ऊपर इन आला हुकाम को, डॉक्टर इनको सलमान साहब को, ख्वाजा सलमान रफीक साहब को, ख्वाजा इमरान नज़ीर साहब को, इसको फौरी तौर पे इस पे एक्शन लेना चाहिए। बिल्कुल सही कह रहे हैं आप। मकसद जब वो मरीज किसी वेंटिलेटर की सिचुएशन पे आता है तो सबसे ज़्यादा केयर तो आपने उसकी करनी है। उसके बाद आपकी OPD के मामलात हैं, आपके दूसरे इंडोर मामलात हैं, वो पीछे रह जाते हैं मामलात। आप किसी भी अस्पताल में वेंटिलेटर्स के लिए जाएंगे तो आपको वेट करना पड़ेगा। बड़े दुख के साथ बात, अभी हमारे स्टूडियो में भी ये बात हो रही थी कि बड़े दुख के साथ वो इंतजार करना पड़ता है कि कोई कैजुअलिटी हो, उसके बाद जो है ना वो वेंटिलेटर फारग हो, फिर मरीज को जो है ना ट्रांसफर किया जाए। तो ऐसी हालत में जो हेल्थ रिफॉर्म्स हैं उनके ऊपर एक पूरा सवाल उठता है। अगर हम ओवरऑल पोजीशन पे बात करें, अब यहाँ बारिश होगी तो बारिश होगी, आप किसी सरकारी अस्पताल में जा ही नहीं सकते। वो सर्विसेज अस्पताल का ये हाल होता है कि आपकी एमरजेंसी के अंदर आपकी जो भी वार्ड्स हैं उनके अंदर कुछ सीवरेज का निज़ाम है ही नहीं, वो पानी दाखिल हो जाता है। अब देखें ना कैसी ये एक वो बात है कि वो जो मोहसिन नकवी साहब जो करके गए हैं रिवैम्पिंग के हवाले से, लेकिन वो चीज़ें वो कुछ नज़र आती नहीं है। ये हमारा अगर इस चीज़ पे वेंटिलेटर्स पे ये आप ओवरऑल अगर देखें कि अब जनरल अस्पताल की मैं आपको थोड़े दिन पहले का एक वाक़या है। एक उनका कोई रिलेटिव थे, उनका वो उनकी इयादत के लिए आए हैं। एक बच्चा जो है ना वो चिल्ड्रन हॉस्पिटल के अंदर वो गटर के अंदर गिर के हलाक हो गया, 5 साल बच्चा। अब देखें और उसके बाद हुआ क्या,
ये आला हुकाम ने नोटिस लिया, आला हुकाम ने नोटिस लेने के बाद क्या किया उन्होंने कमेटी बना दी। अब वो कमेटी बना दी, कमेटी जो है ना वो तारीख पे तारीख। अच्छा, शेख मोहम्मद यूनुस साहब, अभी हमें प्रोफेसर डॉक्टर शाहिद मलिक साहब ने ज्वाइन कर लिया है, सदर है पाकिस्तान मेडिकल एसोसिएशन के। हमारे साथ ऑन कॉल मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। जी डॉक्टर साहब, मुझे बताइएगा कि पंजाब की 12 करोड़ की आबादी और वेंटिलेटर सिर्फ 940, यहाँ करोड़ों की आबादी का शहर लाहौर और वेंटिलेटर सिर्फ 520, ये क्या मामलात हैं? और सरकारी अस्पतालों में ये जो निगलेक्शन है, इसकी वजह क्या है? क्या डॉक्टर्स कभी भी ये बात नहीं करते कि वेंटिलेटर्स की जो है वो ज़रूरत है, या फिर हुकूमत वक्त ही जो है वो इस पर गौर करने के लिए तैयार नहीं है? मामला क्या है? मैडम देखिए, इस वक्त जो पब्लिक हॉस्पिटल है ना, जो दादा साहब हैं गरीब आदमी का जी, उनके अंदर रीवैम्पिंग के नाम के ऊपर बर्बादी कर दी गई है जी, और ब्यूरोक्रेसी इसका पार्ट एंड पार्सल है। जी, आप तो वेंटिलेटर की तादाद की क्वांटिटी की बात कर रही है ना आप। जी, मैं एक और चीज आगे बढ़ के कहता हूँ जी, कि क्वालिटी, मैडम जितना 3 चीजें होती हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर होता है, ह्यूमन रिसोर्स होती है, प्रेमिसेस होती है। बिल्कुल सही। तीनों के अंदर इतना डेंट पड़ चुका है हमारा हेल्थ डिलीवरी सिस्टम के अंदर। और मैं एक टीचर हूँ जिसके अंदर प्लानिंग में पढ़ाते हैं जी, कि प्लानिंग आर मेड ऑन टॉवर्स, कि यहाँ पर हेल्थ प्लानिंग का ग्रास रूट लेवल का ताल्लुक ही कोई नहीं है। सही, और 2 चीजें होती है मैनेजमेंट के अंदर हमारे हेल्थ के अस्पताल को ठीक करने के लिए, बिल्कुल ठीक। टेक्निकल स्टाफिंग और नॉन टेक्निकल स्टाफिंग। जी, जहाँ ब्यूरोक्रेसी के नाम के ऊपर नॉन टेक्निकल स्टाफिंग का बर्बाद की जा रही है जी, और टेक्निकल स्टाफ की सीटें इतनी कम की जा रही है और इतना अवेलेबिलिटी खतरनाक हद तक कम कर दी गई है फैसिलिटीज की। और वाकई आप बिल्कुल ठीक कह रही है कि 12 करोड़ पंजाब की पॉपुलेशन, जी, सबसे बड़ा सूबा, जी, बिल्कुल 66% ऑफ पाकिस्तान, जी, और उसके अंदर हेल्थ सेक्टर के तमाम टीयर, तमाम बिल्कुल। सर्विसेज बिल्कुल इतने होपफुल नहीं है। बिल्कुल ऐसे ही है, बिल्कुल ऐसे ही है। अच्छा, मुझे ये बताइएगा डॉक्टर साहब, इतने बड़े बड़े अस्पताल हमारे पास सरकारी मौजूद है, इंफ्रास्ट्रक्चर पर हम इतना पैसा खर्च करने के लिए तैयार है, सफाई सुथराई पे पैसा खर्च करने के लिए तैयार है, वेंटिलेटर की तरफ किसी का ध्यान क्यों नहीं जाता है? क्या मामला क्या है? इसके अंदर की बात क्या है? मैंने बहुत दफ़ा डॉक्टर्स को भी ये कहते हुए सुना है कि हम जी आगे रिक्वेजिशन भेज दी है, हमने कह दिया हुआ है, हमें तो बेड ही मुयसर नहीं आते, हमें बेड्स की पहले से कमी है, तो वेंटिलेटर जो बेड है वो बाकायदा तौर पे हमें किस तरह से जो है प्रोवाइड किए जाएंगे। फिर बहुत सारी जगहों पर ये भी ख्याल किया जा रहा है कि कुछ वेंटिलेटर जो है वो दिए भी गए थे माजरत के साथ, लेकिन वो ख़राब पड़े हैं। ऐसी भी कुछ सिचुएशन है, क्या कहेंगे इस हवाले से? मैडम देखिए, आपने वेंटिलेटर की जो रिक्वायरमेंट थी ये सबसे पहले इस कैनवस के ऊपर हाईलाइट हुई थी कोविड के अंदर जी, कि कोविड का जो टर्मिनल पेशेंट था वो इस वेंटिलेटर पे मूव करता था। ऐसा ही है। वो तो मैं एक बात याद करता हूँ, यहाँ पर हेल्थ डिपार्टमेंट के अंदर अजीब पॉलिसी है जिसको मैं PL2 कहता हूँ, जी, फाड़ लो एंड हॉकिज्म है मैडम, डोंट इस एंड हॉकिज्म के साथ ये हेल्थ डिलीवरी सिस्टम नहीं चल सकता, इन प्रायोरिटीज के साथ नहीं चल सकता। हेल्थ देखें, इस वक्त मेडिकल एजुकेशन और ये अब एक तो आप वेंटिलेटर कह रही ना जी, जी, ड्रग शॉर्टेज हो गया पूरे अस्पतालों के अंदर, सही सही, और एक बेड के ऊपर 3 मरीज है, बिल्कुल वो बहुत बड़ा आदमी है, सही कह रहे हैं। और वो देखे बीमारी किसी इलाज के लिए आता है और कोई दूसरी बीमारी नहीं पता चला, ये सही सही, बिल्कुल सही। तो इस वक्त हमें हेल्थ डिपार्टमेंट को चलाने के लिए विजनरी बनने चाहिए, हमें ब्यूरोक्रेसी का पिरामिड नहीं बढ़ाना चाहिए, सही, और वो बढ़ता जा रहा है। सही सही। ये डॉक्टर साहब, इसका क्या हल है? मतलब ये तो सारे के सारे मामलात ही जो है वो खराब है, और भी बहुत सारे मसाइल हैं सरकारी अस्पतालों में, क्या कहेंगे आप इस हवाले से? मैडम इस वक्त आपकी हेल्थ डिपार्टमेंट के अंदर 2 कंपनियां काम कर रही हैं, हेल्थ फैसिलिटी मैनेजमेंट कंपनी, हेल्थ इनिशिएटिव मैनेजमेंट कंपनी, जी, जी, और प्राइवेट पब्लिक पार्टनरशिप के नाम के ऊपर एक खिलवाड़ किया जा रहा है, चीजें बेची जा रही है। सही, सबसे पहले 2 डिपार्टमेंट जो है एक ही काम 2 बंदे कर रहे हैं जिनके आपस में कोई रब्त नहीं है, ठीक ना है, वर्टिकल कोऑर्डिनेशन ना हॉरिजॉन्टल कोऑर्डिनेशन। जी, डिपार्टमेंट एक होना चाहिए और एडमिनिस्ट्रेटिव हायरार्की, यूनिटी ऑफ कमांड होनी चाहिए। यहाँ ये तरीका नहीं है जी, कि एक इधर को काम मुंह करके कर रहा है, दूसरा उधर के काम कर रहा है। एक ही पॉलिसी को 2 डिपार्टमेंट चलाने की कोशिश करेंगे तो बर्बादी होगी जो हो रही।
क्योंकि देखें ना, इस वक्त जो सिचुएशन चल रही है, जिस तरह से आवाम परेशान है, जिस तरह ये स्मोक की कैफियत है, इसमें तो जाहिर ही बात है कि जो दमे के मरीज हैं, जो और लोग हैं, उनके लिए तो जो है वो बड़ा ये क्रिटिक सिचुएशन है। मौसम भी हमारे पास ठीक नहीं है, दूसरे हमारी इन्वायरमेंट बहुत ख़राब हो चुकी है, डॉक्टर्स पे प्रेशर बहुत ज़्यादा डाला जाता है। खुदा ना खास्ता किसी पेशेंट की तबीयत ख़राब हो जाए तो उसके घर वालों की तरफ से जो प्रेशर भुगतना पड़ेगा वो भी डॉक्टर्स को भुगतना पड़ेगा। वो 48 घंटे ड्यूटी देने वाले डॉक्टर्स जो हैं उनकी तनख्वाहें भी नहीं बढ़ाते, यहाँ पर फैसिलिटेशंस की भी कमी है। तो ये मतलब ये कैसे सब ठीक होगा? आपने तो कह दिया कि हाँ ये तो पूरा का पूरा जो है वो सिस्टम जो है वो ठीक होने वाला है, लेकिन डॉक्टर साहब कैसे? आप लोगों ने कोई तजावीज रखी है सामने? आपने जो मैडम कैसे का काम किया कि ये कैसे ठीक होगा जी, मैंने तो कहा है कि इसके लिए आपको 2 डिपार्टमेंट का 1 डिपार्टमेंट बनाना पड़ेगा, सही। कंपनीज खत्म करनी पड़ेगी, कंपनीज खत्म होगी, यानी कि आपको टैक्स स्थापित बनानी पड़ेगी। इसकी बजट जो आप दे रहे हैं उसको इनहांस करने के साथ साथ आपको पॉलिसी एक्शन करनी पड़ेगी। एग्जैक्टली, आपकी पॉलिसी एक्शन है। सही सही, ठीक है। बिल्कुल इस वक्त एक लोएस्ट टियर की बात करता हूँ, PHU 6 किस्म के PHU बना दिए आप। सही सही कह रहे हैं। कहीं क्लिनिक और बीएस है, कहीं PHU है, कहीं वो PHU है जहाँ पर एक सेक्रेटरी वो काम कर रहे हैं जी। वो इस आपस में हेल्थ फैसिलिटी सिस्टम का रब्त नहीं है, और रब्त सिर्फ इस वजह से नहीं है कि वो प्लानिंग गलत है। जब तक ये ठीक ना की ठीक हो, कैसे ठीक हो, मेरी समझ से बाहर है। बिल्कुल। और ये जो ये सारा मतलब ये तो एक फैसिलिटेशंस का तो फुकदान है ही है, डॉक्टर्स की भी कमी है, और बहुत सारी जो है वो ऐसी मशीनरी हमारे पास बेकार पड़ी है जिसके टेक्नीशियंस जो है वो हमारे पास मौजूद नहीं है, जिसमें हमें जो है वो कोविड में भी ये सब चीज़ें जो है वो देखनी पड़ी हैं। तो डॉक्टर साहब इसमें भी कुछ कहेंगे? इस हवाले से भी कोई जो है वो आप लोगों ने आगे कोई बात करने की कोशिश की है? कोई टेबल टॉक? आपने तो हर दोनों डिपार्टमेंट्स को लिख के भेजा हुआ है काइंडली ठीक कि इसके ऊपर एक ये सिर्फ लेपालोपी नहीं, आप नेशनल इसके ऊपर काम करें, एसोसिएशन इसके ऊपर आपने इनको प्रैक्टिकल मेजर्स बताए हैं। सही है, और सही बताते रहते हैं। हम ठीक एक है। थिंक टैंक है, ठीक है। हम इनको गाइड करते रहते हैं। हाँ, मसला ये है कि यहाँ पर अगर फैसले वो लोग करेंगे जिनका हेल्थ के साथ ताल्लुक कोई नहीं है जी। तो बर्बादी तो होगी मैडम। बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल ठीक है। बहुत शुक्रिया प्रोफेसर डॉक्टर शाहिद मलिक साहब आपका कि आपने हमें जो है वो ज्वाइन किया, और बाकायदा तौर पर आपका कहना बल्कि है कि हमने तो अपनी रिक्वेजिशंस जो है वो भेजी हुई हैं, कहा भी है, लेकिन अगर जो है वो आगे करने वाले ही जो है वो उसमें डिले करते हैं या बात को नहीं समझते हैं तो फिर जो है वो कोई क्या इसमें जो है वो कर सकता है। शेख मोहम्मद यूनुस साहब, आप इस हवाले से क्या कहेंगे? मतलब देखिए ना, एक सदर है पाकिस्तान मेडिकल एसोसिएशन के, उनके नज़दीक जो जो चीज़ें आ रही हैं वो कह रहे हैं कि हम तो आगे भेज देते हैं, हम तो जो है वो हुकूमत वक्त से भी और जो पहले भी हुकूमतें गुजरी हैं सबसे जो है वो उन्हें पता है कि किन किन चीज़ों की जो है वो कमी है। जब तक ये बजट नहीं बढ़ाएंगे तब तक ये मसाइल का हल नहीं होगा। क्या कहेंगे आप? डॉक्टर साहब, इसमें जो मेरा पॉइंट ऑफ व्यू है ना वो डॉक्टर साहब के साथ मिलता जुलता ही है, लेकिन थोड़ा सा मुख्तलिफ है। बजट डॉक्टर साहब इशू नहीं है, बजट आपको बेतहाशा मिल रहा है, पैसे आपको मिल रहे हैं। मैं ये कह रहा हूँ कि एक आपकी जो मेजर चीज़ें हैं, आप किसी एमरजेंसी में जाएं, एमरजेंसी में जाएं, चिल्ड्रन अस्पताल के एमरजेंसी में चले जाएं, म्यू में चले जाएं, वहाँ एक एक बेड के ऊपर 4-4 मरीज़ होते हैं। ये सिर्फ सिस्टम को ठीक करने की ज़रूरत है, सिर्फ सिस्टम को जो है ना हमें दिखाया जाता है बस कि वो बेहतरी की तरफ जा रहा है, लेकिन वो डॉक्टर साहब बेहतरी की तरफ जा नहीं रहा। आप अगर देखेंगी कि मेजर चीज़ें हमारी ये वेंटिलेटर्स हो गए, एमरजेंसी के बेड्स हो गए, और दूसरी सबसे खौफनाक बात ये है किसी भी सरकारी अस्पताल में परचेजिंग हो रही है, दवाइयाँ अद्वियात आ रही हैं, लेकिन अद्वियात मौजूद नहीं है, आप एमरजेंसी में चले जाएं डॉक्टर साहिबा, एमरजेंसी में चले जाएं और बाकायदा उन डॉक्टर हजरात के बाहर जो फार्मेसी बैठी हुई है कनेक्शंस हैं। आपको अगर एक पैनाडॉल की ज़रूरत है, आपको एक पूरी लिस्ट लिखी जाती है, और एमरजेंसी में वहाँ के जो गरीब लोग हैं उनकी मजबूरी होती है जो वो चीज़ कहें उनको ला के दें।
ये 2-3 चीज़ें तो मेन हैं डॉक्टर साहब, इनके ऊपर तो आप किसी सूरत कंप्रोमाइज़ नहीं कर सकते। बिल्कुल ऐसे है, करना भी नहीं चाहिए। वेंटिलेटर्स हो गए, इमरजेंसी में जो बेड्स की तादाद होगी, वहाँ डॉक्टर्स की तादाद होगी, और उसके बाद मुझे जहाँ तक आपकी बात समझ में आई है, मुझे ऐसा लगा है कि आप ये कहना चाहते हैं दबे हुए अल्फाजों में या खुले अल्फाजों में, आप कहना चाहते हैं कि अंदर के बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिन्होंने मिली भगत जी, करके दवाई माफिया भी बनी हुई है वहाँ पर, और ये जो माफिया सरगर्म अमल है गरीब आदमी को परेशान करने का सिर्फ इन्होंने ठेका ले रखा है। जितनी मैंने आपकी बात जो है वो नॉर्मली समझी है। बहुत शुक्रिया शेख मोहम्मद यूनुस साहब आपका। मुझे ब्रेक लेनी है यहाँ पर। नाज़रीन, आला हुकाम तक ये बात पहुँचाना बहुत ज़रूरी है, और आपको पता भी है सरकारी अस्पतालों में जो दवाइयों के मामलात हैं, वेंटिलेटर्स की सिचुएशंस हैं, तो जहाँ वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ साहिबा और इतने अच्छे काम कर रही हैं, वहीं पर उनकी नज़र जो है वो इस चीज़ पर भी जानी चाहिए कि हमारे सरकारी अस्पताल पंजाब में जितने भी हैं उनमें वेंटिलेटर्स की तादाद जो है वो बढ़ाएं, बेड्स की तादाद बढ़ाएं, इंफ्रास्ट्रक्चर पे तो तवज्जो दें, लेकिन दवाइयाँ भी जो है इमरजेंसी में मौजूद होनी चाहिए ताकि गरीब आदमी, मजबूर आदमी परेशान ना हो सके, और जो भी माफिया वहाँ सरगर्म अमल है उनके खिलाफ कार्रवाई भी अमल में लानी चाहिए।